मने लागो आज आराम मिलेगो, लाइफ बोली सपनों देख। तो बिना सोए उठने के बाद मैं चल देती हूँ अपने घर की तरफ और घर आते से ही मुझे मिल जाता है काम। और वो काम ये था कि पिताश्री कर रहे थे अंडरग्राउंड वाटर टैंक की सफाई, तो मुझे करवानी थी इसमें हेल्प। तो ये सब काम होने के बाद मैं देखती हूँ कि ट्यूबवेल वाले भैया लोग सीमेंट के पाइप में कर रहे थे हॉल, और दूसरी तरफ जिन पाइपों से ट्यूबवेल की खुदाई हुई थी उन्हें अब निकाल रहे थे बाहर। और इतने में ही बादल फुल एटीट्यूड में एंट्री मारते हैं और हमें मिल जाती है फ्री की एसी। अनपसे कहो तो मारवाड़ में मेती पहला वावल नहीं आवे अड़वे है क्या। बस पहले आंधी फिर बारिश, और बारिश में कोई काम तो होता है नहीं, इसलिए हम बैठ के खेलते हैं लूडो। और इस गेम में सबसे मेन रोल निभाती है मेरी माताश्री, तो एक एक करके हम सबको उड़ाती जा रही थी। और मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं हार गई। और फिर हम चाहते हैं भैया लोगों द्वारा लगाया गया तंबू देखने। मुंह कटे जाऊन वगाड़ो नहीं करवाड़ो थोड़ी वे।